पंछी बनूं, उड़ती फिरूं मस्त गगन में। तो गाइस हम आए हैं मुरादाबाद से, हम यहाँ पे बुध बाजार में, और हम आपको बकरे अच्छे बकरियाँ दिखलाएंगे। आइए हम दिखलाते हैं ये वाली। ये बहुत शांत बकरी है, इसका नाम है बत्तीसा भाई, बत्तीसा। और इसका बच्चा जो रहेगा सुस्तालसी है। और एक गाय मर चुका है बेचारी का बच्चा, मजाक कर। और एक ये बकरी, ये कितने की होगी गाइस? 20,000 की नहीं, 28,000 की। यस, 28,000 से इसका बच्चा है, और 30,000 में ये है। और ये पता किसका बच्चा है? वो है दुम्बा। ये है गाइस दुम्बा नस्ल, दुम्बा नस्ल। और इसका सही से बोलो। अब इसका बच्चा कहाँ गया? इसका बच्चा और ढूंढने चले। गाइस वो घर जो है ना, उसके अंदर इनका अड्डा है। रहने दीजिए, आइए आपके लिए इतना ही, और बाय बाय। और एक और पार्ट 2 और सब बकरियाँ दिखलाएंगे।